तो नारी के लिए सब बहुत कुछ लिख चुके हैं बहुत कुछ लिखना चाहते हैं लेकिन कुछ शब्दों में मैंने नारी को सिफ एक शब्द निसकिया है कि एक शब्द बुगल्दा तो नारी अपने आप में पूर्ण हो जाती है जैसे नारी शक्ति है नारी धरा है नारी शर्धा है नारी पूज्या है नारी जीवन दाइनी है नारी सहचरी है नारी अर्धांगनी है नारी पीड़ा है तर्द है हस्ती आखों का आशू है नारी की परिभासा के लिए है किन शब्दों में दूपल भाषा हर शब्द तुमसे छोटा लगता है सरसती सी ज्यान की गंगा लक्षमी का मंड़त तुमी हो सुभा की बेला दिन की धूप गोधिल का शाम तुमी हो ठके पतिक की अंक्षाइनी रात्री का विश्राम तुमी हो किन शब्दों में दूपल परिभासा हर शब्द तुमसे छोटा लगता है नारी के लिए कुछ शब्द है सपने इन आखों में गहरे सपने इन आखों में गहरे इन आखों में रात भी गहरे इन आखों में गहरे इन आखों में रात भी गहरे गहरे से कुछ चहरे बनते गहरे से कुछ चहरे बनते बन जाते हैं जैसा सोचें घर आंगन से नीला अंबर कुल काइनात की जन्नी है जे मासे ममता बहन से बचपन पत्नी से परिवार बनी है डूब रहे हो जब भी अपने ये उनकी पत्वार बनी है कितने रंगों की परिभासा मन मस्तक पर लिखती रहना सागर जैसी गहरी है पर शांत नदीजी दिखती रहना तू जिसको कुछ कम देता है नीली छत्री वाले बाबा तू जिसको कम कुछ देता है नीली छत्री वाले बाबा कम में कुछ रख फिर जादा कमिया पूरी कर देता है कम में कुछ रख फिर जादा कमिया पूरी कर देता है मरना होगर मुश्किल तो फिर मा बहन पत्नी वर जीना आसा कर देना जैसे कि मैंने बोला है कि बहुत कुछ है और वो भी उने इश्क के उपर बहुत कुछ लिखा है तो मैं भी अपना नारी इस पेशद को थोड़ा एकतरफ करके मैं भी थोड़ा इश्क के लिए बोलना चाहती हूँ ना मीरा है तो भिना इश्क के बोले रहा नहीं जाएगा बहुत देन हुए तुम्हें छुए हुए खुदमें तुमें छिपाकर तुम्हें छिपे हुए बहुत दिल हुए तुम्हे चुवे हुए, खुद में तुम्हे चुपा कर, तुम्हे चुपे हुए वो मधुर इसपर्स तुम्हारा, मधुर मधुर सा वो आलिंगन वो मधुर इसपर्स तुम्हारा, मधुर मधुर सा वो आलिंगन प्रंगारता को भर्माता हर एक तुम्हारा वो जुम्मन बहुत दिन हुए अधर मिले हुए प्यार भरे शिक्वे गिले हुए सासों में तुम्हारी हम अपनी धड़कनों को खोशते हुए सासों में तुम्हारी हम अपनी धड़कनों को खोशते हुए गंध तुम्हारे देह की अपने तन्मन में बटोरते हुए बहुत दिन हुए, संबाद किये हुए, प्रेम की भाशा के अनुबाद किये हुए Thank you